बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट स्पष्ट होउछि चित्र 9 रे बात्या मोचा 12 तारिख रे करिवो लैंडफॉल एबे पानीपाग विभागर सद्यतम सूचना जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मन को वीडियो को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखचोंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तेबे आसंता 6 तारिख बेलकू दक्षिण पूर्व बंगोपसागर अंचल रे एक घूर्णिबलय सृष्टि होबार संभावना रही यह अधिक घनीभूत होई 7 तारिख बेलकू एक लघुचाप क्षेत्र रे परिणत हेबो एवं 8 तारिख रे यह अवपात परिणत होगा पर उत्तर दिगरे केंद्रीय बंगोपसागर आड़ को गति कर संभावना रही परवर्ती समय यह आहरी घनीभूत होगापी पारिपार्श्विक स्थिति संपूर्ण अनुकूल रही 9 तारिख बेलू यह बात्यार रूप नहीं पारे बोली भारतीय पानीपाग विभाग पक्षरु आकलन कर तेबे संभाव्य बात्या को नहीं पानीपाग विभाग आकलन राज्यवासी चिंता बढ़ाई देइछे तेबे यार गतिपथ किपरि रहिबो से नहीं विभाग एपर्यंत कौन स्पष्ट चित्र देना तेबे भारतीय उपकूल रे स्थलभाग छुईब कि नहीं ताहा केते परिमाण रहिबो केते भयंकर हेबो ताहा वर्तमान सुधा स्पष्ट करबा ठीक हेबो नहीं बोली आईएमडी डीजी मृत्युंजय महापात्र कहिसंती किंतु अंतर्जातीय पानीपाग संस्था windy.com रो आकलन अनुसार बात्या बांग्लादेश उपकूल पाखापाखि लैंडफॉल करिपारे तेबे 12 तारिख अपराह्न 2टा पर स्थलभाग छुईबार संभावना अधिक रही सेपरी जीएफएस मॉडल मध्य बात्या 12 तारिख राति 10टा पर अर्थात विलंबित राति रे बांग्लादेश और म्यांमार उपकूल मध्य स्थलभाग छुईपार बोली आकलन करिछि तेबे स्थलभाग छुईबा समय पवनर घंटाप्रति बेग पाखापाखि 100 ରୁ 150 किलोमीटर रहिबा नै पूर्वानुमान कर जाइछे मात्र भारतीय पानीपाग विभाग मापिचुपी पूर्वानुमान करुछे जदि बात्या हुए तेबे तार ना मोचा रहिबो आईएमडी डीजी महानिर्देशक मृत्युंजय महापात्र गणमाध्यम को कहिसंती जे समुद्र भितर सृष्टि होबाकु थिबा घूर्णिबलय बात्यारे परिणत हेबा नै पारिपार्श्विक स्थिति संपूर्ण अनुकूल रही तेबे 7 तारिख बंगोपसागर घंटाप्रति 40 ରୁ 60 किलोमीटर बेगरे पवन बही पारे स्थल विशेष में पवन बेग घंटाप्रति 60 ରୁ 90 छुई पारे एही समय समुद्र अशांत रहिबो तेणु 7 तारिख समुद्र भितर को न जापाई मत्स्यजीवी को परामर्श दि जाइए जो माने समुद्र मध्य रही से माने 7 तारिख सुधा सुरक्षित स्थान को फेरी आसवा को परामर्श दि जाइए एवं बात्यार गतिपथ नहीं स्पष्ट भाव किसी कहुना लघुचाप सृष्टि पर यार गतिपथ स्पष्ट हेब तेबे बर्तमान ओडिशा उपकूल वर्षा पवन संपर्क में कौन सतर्क सूचना जारी कर जाए नहीं तेणु लोके भयभीत न होई सतर्क रहिबा परामर्श दि जाइए सेपटे राज्य सरकार संभाव्य बात्या मुकाबला नहीं जोरदार प्रस्तुति आरंभ करिसेंती उभय राज्य और जिला स्तर में अधिकारी मानक अलर्ट कर जाइछि पानीपाग विभाग सह समन्वय रखा जाई परिस्थिति को दृष्टि रखी पदक्षेप निया जाउछे युद्धकालीन भित्तिरे उद्धार लागि योजना होइछे प्रति जिले में कंट्रोल रूम खोला जाइथा नै राजस्व मंत्री प्रमिला मल्लिक गणमाध्यम को कहिसंती आउ सेपटे आसंता 4 ରୁ 5 दिन पर्यंत राज्यर विभिन्न जिले में भयंकर कालबैशाखी वर्षा नहीं भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग केन्द्र पानीपाग विज्ञानी उमाशंकर दास सूचना देइछंती श्री दास कहते जे आज 7 तारिख पर्यंत घड़घड़ी सह कालबैशाखी वर्षा हेब अभ्यंतरीण और उपकूल ओडिशार किछि स्थान रे आज भारी वर्षा हेबाकु थिबा बेले आगामी 3 दिन पर्यंत यह जारी रहिब